पावन तीर्थ बागेश्वर धाम पर जो भक्तजन जहाँ जहाँ से पधारे हैं, उस पावन पुण्य भूमि पर जहाँ कलयुग के राजा हनुमान जी विराजमान हैं, सन्यासी बाबा विराजमान हैं, दादा गुरुजी विराजमान हैं, जहाँ लाखों लोग बालाजी के चरणों में अर्जी लेकर आते हैं और बालाजी सबकी झोली भरते हैं। ऐसा धाम बागेश्वर धाम है। कौन सा धाम है? बोलो बालाजी हनुमान की, बालाजी महाराज की। अच्छा, दर्शन किसने किसने किया? बाबा अच्छे से भय, पानी में गीले भय, हाथ नीचे कर लो, पीटने के काम आएंगे। अच्छा, तुम बैठे थे दरबार के चक्कर में, पर्चा के चक्कर में, हम आज आए हैं हनुमान जी की चर्चा के चक्कर में। वैसे हमें पता है तुम लोग गुरु पूर्णिमा उत्सव में हो। आज दीक्षा समारोह का दूसरा दिन है। लगभग 2000 लोग हॉल में बैठे हैं। हम कैमरा वालों को कहेंगे एक जन को भेज करके वहां हॉल का भी दिखवा दो, लेता वहां से तो दिखवा देना। हमने कल एक प्रार्थना की वीडियो के माध्यम से, आज पुनः ये देश विदेश में लाइव जा रहा गुरु पूर्णिमा उत्सव। यहाँ पर पहले से ही पगलन की भीड़ लाखों में आ गई। कल भी पूरा परिक्रमा फुल था। आज सुबह तो पैर रखने को जगह नहीं थी, इसलिए हमने प्रार्थना की है। मौसम बारिश का है, अब जितने आ गए उतने ही यहाँ रहें, बाकी गुरु पूर्णिमा उत्सव घर से मनाएं। ताकि धक्का मुक्की कम हो। अच्छा, गर्मी ज्यादा है, मौसम की भी गर्मी है और कुछ लोगों को पैसों की भी गर्मी है। गर्मी दो प्रकार की होती है, एक मौसम की, एक पैसों की। मौसम की गर्मी तो पंखा कूलर एसी से चली जाती है, पर पैसों की गर्मी तो जब तक घाटा नहीं लगता तब तक नहीं जाती है। तो समुदाय अत्यधिक है, जिस कारण से हमने वीडियो के माध्यम से अपील की कि आप घर बैठकर पादुका पूजन कर लें, घर बैठकर पूजा कर लें, नारियल, चंदन, चावल, धन, दक्षिणा जो चढ़ाना हो चढ़ा लें। फिर जब बागेश्वर धाम बाद में आए तो यहाँ आकर मंदिर में जाकर के बालाजी के चरणों में वो पूजा का सामान अर्पित कर दें, तो भीड़ से भी बच जाओगे। अब जो आ गए, इन पगलन को भगा तो नहीं सकते, ये तो हमारे अपने हैं, ये तो आए गुरु पूर्णिमा। एक खुशखबरी है, कल 9 तारीख को बालाजी की चरण पादुका यहाँ पर स्थापित की जाएगी। रथ से चलकर आएंगी, यहाँ पर स्थापित की जाएंगी। हमारे गुरुजी ने हमें आज्ञा दी है कि अब हम अपनी पादुका का पूजन नहीं, बालाजी की पादुका का पूजन करवाएंगे। हमारे सन्यासी बाबा ने हमें 3 दिन पहले आज्ञा दी है कि गुरु पूजन पूर्णिमा पर प्रति साल वर्ष में केवल 3 दिन के लिए मंदिर से बालाजी की पादुका निकालकर ढोल नगाड़े के साथ उन्हें स्थापित किया जाएगा और उनका स्पर्श पूरे भक्तों को मिलना चाहिए। क्योंकि मंदिर में जाने का नियम पुजारी जी पूरा करते हैं, हम लोग पादुका या मंदिर में अंदर जा नहीं पाते, तो वो स्पर्श नहीं कर पाते,
पर गुरु जी ने कहा भारत का भेदभाव तभी मिटेगा जब सबको बालाजी की चरण पादुका स्पर्श करने का सौभाग्य प्राप्त होगा। इसीलिए कल पहली बार मंदिर से कल पादुका निकलेंगी, यहां स्थापित होगी। कल परसों नरसों 9, 10 और 11 3 दिनों तक हनुमान जी बागेश्वर बालाजी की पादुका का पूजन चलेगा और सबको अपने हाथों से उनके चरण पादुका छूने का सौभाग्य मिलेगा। ये जो नजारा देख रहे, चारों तरफ भक्तों का बहुत सैलाब है। इसलिए देखो धाम बहुत बड़ा है, लगभग 7 किलोमीटर में बागेश्वर धाम है।